तभी हाँ जी सर, ये सेंटर में। ठीक है, ढीला। बस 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 बस। क्या हुआ? क्या उठाना हाथ, कैसा लग रहा है? कुछ ठीक है? काफी बेटर है। ठीक है। ये वाला पेन कैसा है आपका? लंबा सांस लेके खींचो, सांस छोड़ो। अभी जो स्टर्नम पे यहाँ पे पर्टिकुलर पेन है, ठीक है ना?